सीज़न जो मैं तकना है कि अगर को सब तो ज़्यादा तेज़ बारिश होनी पई तो वो अज होनी है पई बहुत ज़्यादा तेज़ याला बारिश शुरू है। माशाअल्लाह ईद तो पहले मौसम बड़ा ज़बरदस्त होना पाया, बारिश चढ़ी हुई अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरीके नाल बारिश मौसम उम्मीद की जानी कि बारिश काफ़ी ज़्यादा उसी ईद तो पहले पहले मौसम जड़ा वो ठंडा हो जैसे सरसों तक ही सकने हो कि काले बादल छाए हुए तो उम्मीद है कि बारिश काफ़ी ज़्यादा उसी चांस बनने पे ईद तो पहले मौसम ठंडा हो जैसे तो वैसे भी गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो जाती, बारिश हो जानी है तो 2-4 दिन आराम ना निकली जैसा तो तकरीबन सुबह ना टाइम आ की सकते हो कि राइस पे आखिर रात है क्योंकि बारिश काफ़ी ज़्यादा चढ़ी हुई। हवा तो बारिश शुरू हुई पी झक्खड़ भी है नाल बारिश भी आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी थोड़ी बारिश भी शुरू हुई पी हवा झक्खड़ भी है। अल्लाह ताला रहमत की बारिश नाज़िल फरमाए। ये जनाब सारा मोहल्ला लवारा छतरो डडियाल आज़ाद कश्मीर। बड़ी तेज़ बारिश शुरू हुई थी, बड़ी तो पहले बड़ी बारिश होनी थी। तूफानी बारिश शुरू है छतरों डडियाल आज़ाद कश्मीर। काफ़ी ज़्यादा गर्मी के बाद मौसम माशाअल्लाह खूबसूरत हो गया, ठंडा हो गया। इसमें कभी सकते हो बारिश काफ़ी ज़्यादा तेज़ है लगी हुई, याला बारिश शुरू हुई थी।
तकी सकते हो कि कितनी तेज़ी नाल बारिश जड़ी है और शुरू हुई थी। अल्लाह पाक खैर फरमान, अल्लाह ताला रहमत की बारिश नाज़िल फरमा, अल्लाह ताला हर एक बंदे ने हिफाजत फरमा। बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ शुरू हुई थी। साढ़े इस सीज़न च मैं तकना है कि अगर कोई सब तो ज़्यादा तेज़ बारिश होनी पई तो वो अज होनी है पई। बहुत ज़्यादा तेज़ याला बारिश शुरू है।